अगर हम मोबाइल रिपेयरिंग का काम करना चाहते हैं तो हमारे पास मल्टीमीटर होना चाहिए और डीसी पावर मशीन होनी चाहिए, हीट मशीन होनी चाहिए, स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, एसीटोन, पेट्रोल वगैरह सब कुछ होना चाहिए और टाइल वगैरह भी सब जो हीट मशीन के साथ में काम आती है होना चाहिए। और जैसे हार्डवेयर का है और जहाँ सॉफ्टवेयर का है वो भी हमें देखना पड़ता है। हार्डवेयर का हो चाहे सॉफ्टवेयर का हो, अगर हमारे पास सामान है जैसे और हमारे पास नॉलेज है तो हम कर सकते हैं। और इसके अगर सॉफ्टवेयर का फॉल्ट है तो सॉफ्टवेयर का हमें सामान अलग रखना पड़ता है। इसके लिए हमें कंप्यूटर भी रखना पड़ता है और कंप्यूटर के साथ जो सिस्टम है वो भी रखना पड़ता है और इसके यूएफएस बॉक्स भी आते हैं वो भी रखने पड़ते हैं और इसके लिए अलग अलग सॉफ्टवेयर होते हैं। जीएसएम के लिए अलग बॉक्स होते हैं और सीडीएमए के लिए अलग बॉक्स होते हैं। ये बॉक्स हमें अलग अलग रखने पड़ते हैं और इन सॉफ्टवेयर को जो हमें कंप्यूटर में डाउनलोड करके भी रखना पड़ता है। तो हमारा जो है हार्डवेयर का जो है उसमें भी हमें जैसे ये ट्वीजर सेट होता है और ये चाहिए और बाकी टाइल वगैरह और ये हीट मशीन हो गई, एक पावर मशीन हो गई और एक मल्टीमीटर हो गया और ये सॉफ्टवेयर के लिए हमें यूएफएस बॉक्स चाहिए, कंप्यूटर चाहिए और कंप्यूटर में जो है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए होने चाहिए। और जो सॉफ्टवेयर का काम है ये लॉकिंग और अनलॉकिंग का काम होता है। और जैसे हमारे पास काफ़ी मोबाइल का स्टॉक भी पुराना होना चाहिए। अगर किसी की जैसे हम डिस्प्ले चेंज करते हैं तो हमारे पास पड़ी हुई है तो हम चेंज कर सकते हैं। और ऐसे कुछ ऐसे पार्ट्स हैं जो हमें स्पेयर पार्ट्स है जैसे हमें नहीं मिलते हैं तो हम पुराने मोबाइल में से उठाकर आईसी जैसे पावर आईसी है, कीपैड आईसी है, सिम बेस है, ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो हमें मार्केट से वो पार्ट्स भी नहीं मिलते हैं और उसके चेंज हम कैसे करेंगे। तो हमारे पास कुछ ऐसे पुराने मोबाइल होते हैं जहाँ उनकी कुछ चीज़ ऐसी होती हैं जैसे हम बिना ट्रेसिंग के भी हाँ कि वो ये मॉडल है और उसी के मॉडल के हमारे पास सेट पड़े होते हैं तो उनमें से वही चीज़ हम निकाल कर उसमें लगा देते हैं तो हमें मुश्किल नहीं आती। इसलिए हमें पुराना स्टॉक भी रखना पड़ता है। तो टोटल हमारे पास मोबाइल रिपेयर करने के लिए क्या क्या चाहिए, जो नॉलेज है वो तो बहुत ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर नॉलेज जितना भी है उसके दरमियान हमें एक तो हमें अपना मल्टीमीटर चाहिए और हीट मशीन चाहिए, डीसी पावर मशीन चाहिए और इसके दरमियान जो छोटे चिमटियाँ हैं, कटर हैं और जैसे लेमिनेशन वगैरह के लिए करने के लिए एक वाइपर टाइप से आता है वो भी हमें रखना पड़ता है। ऐसे ही मोबाइल के बोर्ड को सफाई इसकी करने के लिए धोने के लिए एक मशीन भी आती है जिसमें हम मोबाइल को रात में रखते हैं और सुबह तक वो मोबाइल काफ़ी साफ होता है। और एक हेयर ड्राई की तरह की मशीन आती है, जैसे हमारा मोबाइल गीला हो जाता है या पानी में गिर जाता है तो उसके लिए हेयर ड्रायर जैसी मशीन होती है तो वो मोबाइल को सुखाने के लिए काम आती है। इसी तरह से हमें अपना ये सब चीज़ें हैं जो हमें चाहिए। और इसके दरमियान कुछ और भी जैसे ये बड़ी सारी मशीनें हो गई, हीट मशीन हो गई, मल्टीमीटर हो गया, डीसी पावर मशीन हो गई, ऐसे ही कुछ हम नए स्पेयर पार्ट्स रख लेते हैं जो हमें डेली यूज़ होते हैं। जहाँ आमतौर पर कस्टमर आते हैं 5 पिन्स वाले जैक हैं, 10 पिन्स वाले जैक हैं, ऐसे ही नॉर्मल स्पीकर होते हैं वो पैकेट में आते हैं, पैक 5-5 10-10 इकट्ठे पैक में आते हैं वो हमें रखने पड़ते हैं। और इस तरह से हम अपनी दुकानदारी है तो हम उसको अपनी दुकानदारी को चला सकते हैं, चाहे सॉफ्टवेयर का फॉल्ट हो चाहे हार्डवेयर का फॉल्ट हो तो वो हम कर सकते हैं। मशीनें और ये चीज़ें हर तरीके से और कुछ हमारे पास नक्शे भी होते हैं जो डीपली गहराई में जानता है वो नक्शे के मुताबिक कर सकता है। बाकी ये सब कुछ मोटा मोटा काम होता है और इसमें बार बार से चीज़ें ही चेंज होती हैं ज़्यादा तौर पर, जैसे डिस्प्ले है, स्पीकर है, माइक है, चार्जिंग जैक है, सिम बेस है, ऐसे करके कुछ 1-2 चीज़ें और हैं, कीपैड आईसी है,
कीपैड ऐसी है, कीपैड है, बॉडी चेंज है, बस ये चीज़ें हैं मोबाइल में ज़्यादातर पे होती है। इसमें ज़्यादा डीपली से गहराई से नहीं जाया जाता है। और जैसे कई बार ऐसा होता है कि हमारा मोबाइल कभी अपने आप ऑन हो रहा है, ऑफ हो रहा है, तो इसका हाँ बस सॉफ्टवेयर में भी आ जाता है फॉल्ट और हार्डवेयर में भी आ जाता है। तो हमें दोनों तरीक़ों से करना पड़ता है। और सॉफ्टवेयर में जैसे हमारा मोबाइल है तो उसमें वो जो हमारे नंबरिंग है, जैसे हमारी लिस्ट बनी होती है नेम्स की, अगर वो आगे आगे भागती है और हम कुछ निकालना चाहते हैं, कुछ निकलता है। कभी हमारा मोबाइल के जेड से निकालते हैं तो वो वहाँ तक ही निकलता है, ज़्यादा नहीं निकलता है। जहाँ उसमें आगे पीछे अक्षरों में निकलता है, जब नाम सेव करते हैं तो पढ़ता नहीं है। तो ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो मोबाइल में आती हैं। तो कुछ खास प्रॉब्लम है जिसकी वजह से पता लग जाता है कि ये फाइल जो है हार्डवेयर का नहीं है, ये सॉफ्टवेयर का ही करना पड़ेगा। तो वो लॉकिंग अनलॉकिंग होती है, अंदर से वो आईसी जो है उनमें से अंदर कार्रवाई होती है और उसमें मोबाइल का सॉफ्टवेयर से काम होता है। उसमें डाटा वॉश भी हो जाता है, उसमें रिस्क होता है, डाटा वॉश भी हो सकता है और डायरेक्टरी वगैरह भी जो है डिलीट भी हो सकती है। और बचाने के बहुत कम चांसेस होते हैं तो उसमें, इसलिए कम से कम ये सब चीज़ें होनी चाहिए। और ज्ञान तो अथाह होना चाहिए। ज्ञान तो जितना भी है वो कम ही बढ़ जाता है, लेकिन फिर भी ये इतना सबको जो मैंने बताया है मोबाइल के बारे में, इतनी मशीनें कम से कम और इतनी चीज़ें जो हैं ज़रूरी होनी चाहिए।